नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके टेक्निकल एडवोकेट चैनल में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक और अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों आज जिस प्रोडक्ट को हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं वह एक डबल 3D प्रिंटेड बेडशीट है। दोस्तों यह बेडशीट मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। यह फ्लिपकार्ट पर IWS 144 TC पॉलिस्टर डबल 3D प्रिंटेड बेडशीट के नाम से बिक रही है। दोस्तों इसकी MRP 1199 रुपये है और फ्लिपकार्ट पर यह 339 रुपये का मिल रहा है। इसकी प्राइस घटती बढ़ती रहती है। दोस्तों इसे मैंने 247 रुपीज़ में ख़रीदा है। इसे आप तभी खरीदें जब यह सस्ता मिल रहा हो। तो यहाँ देख सकते हैं आप, पीछे डिटेल्स वगैरह दे रखी हैं, MRP और डेट ऑफ मैन्युफैक्चरर है, ब्रांड नेम है IWS और देख सकते हैं टाइप है, बाकी और चीज़ है, प्रोडक्ट कब मैन्युफैक्चर्ड हुआ है, बाकी पूरी डिटेल्स दे रखी हैं। इसे मैंने 31/10 को ऑर्डर किया था और यह मुझे 3 तारीख को डिलीवर हो गया है। दोस्तों इसके साथ 2 पिलो कवर्स मिलते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। दोस्तों इस बेडशीट को मटेरियल जो है पॉलिस्टर का मटेरियल दे रखा है और काफ़ी अच्छा है। इसे आप मशीन से भी वॉश कर सकते हैं और हाथ से भी धुल सकते हैं। दोस्तों ये डबल बेडशीट पर छोटी नहीं पड़ेगी ये चादर आपकी, काफ़ी फुल साइज़ में है, बड़े साइज़ में। इस प्रोडक्ट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, स्मूथ टेक्सचर आपको इतने कम रुपए में नहीं मिलेगा। कुल मिलाकर दोस्तों ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों। आगे आप देख सकते हैं वीडियो मैंने पूरी बना रखी है इसके बारे में और फोटोज़ भी डाल रखे हैं। तो आप वीडियो देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।